आज की वीडियो में हम आपके साथ ये डिस्कस करेंगे कि E4 जो एरर आता है 4 टन एसी में ग्री के जो मॉडल में E4 का एरर होता है वो क्यों आता है। दोस्तों जो 4 टन का एसी होता है आपने देखा होगा इधर एक प्रेशर स्विच लगा होता है ये वाला। तो दोस्तों गैस का प्रेशर जब भी कम होगा तो फिर ये स्विच जो है ना एसी को ऑफ़ कर देता है, तो आपका E4 का एसी जो है E4 का एरर देना शुरू कर देता है। तो यूँ ही आप इसको गैस देंगे तो गैस का प्रेशर पूरा होगा तो आपका ये एरर चला जाएगा।